बिखरा सा सामान और एक छोटा सा स्टूडियो, ये है जिंदगी फॉली आर्टिस्ट की। कम्युनिटी ऑफ साउंड डिजाइनर्स हु वर्क बिहाइंड कैमरा। ये जो है दीपिका के ऑर्नामेंट्स के लिए किया था, जैसे फुटस्टेप के लिए। जब एक्शन सीन रिकॉर्ड होते हैं तब बहुत सारा बैकग्राउंड नॉइस रिकॉर्ड हो जाता है, इसलिए फॉली आर्टिस्ट ऐसा साउंड रिक्रिएट करते हैं जो यूज किया जाता है आफ्टर पोस्ट प्रोडक्शन। साउंड इज 50% ऑफ व्हाट वी सी। एक अच्छे साउंड के बिना एक फिल्म अधूरी है। करण अर्जुन सिंह ऐसे ही फॉली आर्टिस्ट है जिन्होंने अब तक 3000 से भी ज्यादा फिल्मों में साउंड दिया है। ये वीडियो से एक ही मैसेज देना चाहता हूँ कि ऐसे ही आर्टिस्ट को आप सपोर्ट करें और इंटरेस्टिंग स्टोरीज पाने के लिए दिल की बात स्टोरीज को फॉलो करें।